हेलो स्टूडेंट्स, हमने ऑलरेडी हमारा ये जो पेपर सेकंड है फंडामेंटल्स ऑफ माइक्रोबायोलॉजी, इसमें सेकंड चैप्टर सेकंड यूनिट वी हैव स्टार्टेड ऑलरेडी एंड द नेम ऑफ दिस सेकंड यूनिट इज अल्ट्रा स्ट्रक्चर ऑफ बैक्टीरियल सेल। और आज हम इसमें देखने वाले हैं बेसिक शेप्स एंड अरेंजमेंट ऑफ बैक्टीरियल सेल्स, बैक्टीरिया के कौन से शेप्स होते हैं और ये सब बैक्टीरिया की अरेंजमेंट कैसे होती है, दैट वी आर गोइंग टू सी इन दिस टुडेज लेक्चर। एंड मोर इम्पॉर्टेंट थिंग इज हियर, इफ यू आर नॉट सब्सक्राइब दिस माइक्रोबायोलॉजी बाय संतोष नप्ते, सो काइंडली सब्सक्राइब इट। क्योंकि अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब किया तो जो भी मैं अपकमिंग डेज में वीडियो यहाँ पे डालने वाला हो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। सो दैट विल बी वेरी बेनिफिशियल टू यू, वेरी एडवांटेजियस टू यू। सो आई काइंडली रिक्वेस्ट टू ऑल ऑफ यू टू सब्सक्राइब दिस माइक्रोबायोलॉजी बाय संतोष नप्ते। सो लेट्स स्टार्ट विद दिस टुडेज पॉइंट, दैट इज बैक्टीरियल शेप्स एंड अरेंजमेंट। तो इसमें हम आज देखने वाले हैं कि बैक्टीरिया की कौन से शेप्स है और इस बैक्टीरिया की अरेंजमेंट वहाँ पे कैसे होती है, दैट वी आर गोइंग टू सी हियर। सो दिस इज अ वेरी बेसिक टॉपिक इन माइक्रोबायोलॉजी एंड दैट्स व्हाई इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू ऑल ऑफ यू। सो लेट्स स्टार्ट विथ फर्स्ट स्लाइड। सी, दिस इज आवर इंट्रोडक्शन अबाउट दिस माइक्रो ऑर्गेनिजम्स और बैक्टीरिया। सो नाउ ऑल ऑफ यू नो दैट दिस बैक्टीरिया आर, दिस आर सिंगल सेल। So these bacteria, these are single-celled and these are prokaryotic organisms. That is, they does not have well-developed nucleus. That is, these are prokaryotic organisms. और इनकी जो साइज है माइक्रोऑर्गेनिजम्स की, ये बहुत स्मॉल साइज है। That is, these microorganisms are microscopic in size. That means, if you want to observe these microorganisms, you will require a specific instrument which is called as microscope. So that's why the size of microorganisms is microscopic and they does not have any membrane bound organelles. That means they lack membrane bound organelles. Jaise ki eukaryotic cell mein hame malum hai there is different types of cell organelles are there and they have specific membranes, chahe wo nucleus ho chahe wo mitochondria ho, so they all have the membrane. And such membrane bound organelles, these are absent in prokaryotic cells or these are absent in bacteria. So they does not have these membrane bound organelles like that eukaryotic cells, which includes animal cells or plant cells. So these bacteria, they are able to live as well as they are able to thrive in different types of environments. So whatever that environments are present in nature, in all these environments these bacteria are present, chahe wo extreme habitats ho, for example hydrothermal vents, then hot springs, then our digestive tract also. So all these environments, they consist of different types of microorganisms, and these bacteria, they reproduces by a process called as binary fission. Jaise ki hame pata hai ki all living cells including all animals or multicellular organisms, they reproduces by a specific process. Like that, these bacteria, they also reproduces, and the mode of reproduction in this bacteria, it is by binary fission. Okay, so this is about the introduction about this bacteria. Now move to our next slide, that is the, again it is about introduction of these bacterial cells. So our point is, that is to study the different shapes and their or arrangement of the bacterial cells. So this single bacterium, it can replicate or it can reproduce very quickly or very fast. For example, अगर हमने देखा है कि इश्चेरिश्चा कोलाय, इसका अगर हम generation time देखेंगे या फिर एक से एक E. coli cell के दो E. coli cell जब देखेंगे हम, तो that will takes place इन 20 मिनट्स। सो 20 मिनट्स में एक ई कोलाई के दो ई कोलाई वहां पे
हो जाएंगे. सो दिस इज द जनरेशन टाइम हियर. सो दैट मीन्स दिस बैक्टीरिया दे रिप्रोड्यूसेस, दे रेप्लिकेट वेरी फास्ट, वेरी क्विकली, एंड इन वेरी शॉर्ट टाइम दे प्रोड्यूसेस अ लार्ज नंबर ऑफ आइडेंटिकल सेल्स. लेटर ऑन दीज आइडेंटिकल सेल्स दे फॉर्म अ कॉलोनी ऑफ ए पर्टिकुलर टाइप ऑफ बैक्टीरिया. अगर हमने यहाँ पे देखा कि चलो ये दिस इज आवर प्लेट, पेट्री प्लेट फॉर एग्जाम्पल यार, एंड वेन वी इनोकुलेट दैट बैक्टीरिया, सो दे विल मल्टीप्लाई, दे विल रिप्रोड्यूसेस एंड दे प्रोड्यूसेस अ कॉलोनी. ऐसे एक कॉलोनी यहाँ पे हो तैयार हो जाएगी. पहले तो एक सिंगल सेल रहेगा, उसके बाद ऐसे दो सेल्स तैयार हो जाएंगे, इसके बाद इस बैक्टीरिया से अगेन दो सेल्स तैयार हो जाएंगे, अगेन दिस बैक्टीरिया डिवाइड्स एंड प्रोड्यूसेस टू सेल्स. सो इन दिस वे दे विल प्रोड्यूसेस लार्ज नंबर ऑफ बैक्टीरिया एंड फाइनली दे फॉर्म अ कॉलोनी. सो दिस इज द कॉलोनी ऑफ बैक्टीरिया एंड विच कंसिस्ट ऑफ लार्ज नंबर ऑफ बैक्टीरिया. ओके, सो एंड वी ऑल्सो नो दैट हियर नॉट ऑल बैक्टीरिया लुक द सेम. सभी के सभी बैक्टीरिया एक समान नहीं है, दे आर नॉट लुकिंग सेम. सो देर आर सम बैक्टीरिया आर देयर विच आर राउंड. कुछ बैक्टीरिया का शेप कैसा होता है, राउंड होता है. सो दीज आर कॉल्ड एज दैट इज दीज आर रॉड शेप बैक्टीरिया. सम बैक्टीरिया रॉड शेप बैक्टीरिया, सम बैक्टीरिया राउंड विच आर कॉल्ड एज कोका है, एंड सम बैक्टीरिया दे हैव अनयूजुअल शेप्स, या फिर उनके अलग अलग शेप्स है. लेकिन बेसिकली दीज बैक्टीरिया दे आर क्लासीफाइड इन टू डिफरेंट टाइप्स अकॉर्डिंग टू देयर थ्री बेसिक शेप्स. थ्री बेसिक शेप्स होते हैं बैक्टीरिया के, और वो है ये जो तीन बेसिक शेप्स है इन बाय विच दैट बैक्टीरिया कैन बी डिवाइडेड हियर और कैन बी क्लासीफाइड. एंड दैट थ्री शेप्स इंक्लूड द फर्स्ट वन इज कोकस, और इन प्यूरल फॉर्म इट इज कॉल्ड एज कोका. ओके, और इनका जो कोकस बैक्टीरिया है इसका मतलब इनका शेप कैसा है, स्फेरिकल है, राउंड शेप है, जैसे कि लाइक दिस हियर स्फेरिकल और कोका, दैट इज राउंड शेप. सेकंड टाइप जो है बैक्टीरिया का शेप, जो सेकंड शेप है बैक्टीरिया का वो है बैसिलस. इसका मतलब है ये बैक्टीरिया कैसे रहते हैं, रॉड शेप बैक्टीरिया. इनका शेप कैसा है, रॉड लाइक. सो लाइक दिस हियर शॉर्ट लॉन्ग रॉड्स और शॉर्ट रॉड्स लाइक दिस. सो दिस इज अबाउट दी, और इन शॉर्ट वी कैन लाइक दिस ड्रॉ हियर लाइक दिस, दिस इज ऑल्सो द रॉड शेप बैक्टीरिया, और देर आर सम बैक्टीरिया देर विच आर लॉन्ग. सो लाइक दिस, दिस इज द रॉड शेप बैक्टीरिया, और दिस आर कॉल्ड एज बैसिलस. इनको हम क्या बोलते हैं, बैसिलस बोलते हैं. तीसरा जो शेप है बैक्टीरिया का वो है स्पाइरल. सो दिस आर कर्व शेप बैक्टीरिया, दिस आर स्पाइरल, और दिस आर ट्विस्टेड. मतलब कर्व मतलब ये जस्ट लाइक दिस हियर, और स्पाइरल. सो दिस आर द शेप्स ऑफ बैक्टीरिया, और दिस आर ट्विस्टेड बैक्टीरिया. सो ये बेसिक तीन शेप्स है बैक्टीरिया के. पहला जो है वो है दैट इज कोकस, और इन प्लूरल फॉर्म इट इज कॉल्ड एज कोकाई. ये बैक्टीरिया रहते हैं स्फेरिकल और राउंड शेप. दूसरा है बैसिलस, ये रॉड शेप बैक्टीरिया रहते हैं, और तीसरा है स्पाइरल, ये कर्व और स्पाइरल रहते हैं. ओके, सो दिस इज अबाउट दी दैट शेप्स ऑफ बेसिक शेप्स ऑफ बैक्टीरिया. नाउ वी विल मूव टू द नेक्स्ट पॉइंट हियर, दैट इज नेक्स्ट स्लाइड. सी दीज आर द बैक्टीरियल शेप्स हियर. आई ऑलरेडी टोल्ड हियर देयर आर थ्री बेसिक शेप्स ऑफ बैक्टीरिया हियर, एंड दैट इंक्लूड्स the first one is here bacillus for example, or which are rod shaped bacteria. See these are the bacillus bacteria or rod shaped bacteria. ye ek shape hai bacteria ka, ki kuch bacteria aapko aise dikhenge when we will observe under microscope, you will look like that bacteria like this here shapes, aur jise hum kehte hain bacillus. okay, uske baad hai there are some bacteria there which are spherical or which are round, विच आर स्पेरिकल और राउंड. ऐसे वो स्पेरिकल बैक्टीरिया रहेंगे, सर्कुलर रहेंगे, और इसको हम बोलेंगे कोकाय और कोकस. और कुछ बैक्टीरिया जो स्पाइरल के टाइप रहेंगे, सी लाइक दिस ईयर, सो दिस बैक्टीरिया आर कॉल्ड एज स्पाइरल बैक्टीरिया. तो ये बेसिक थ्री स्टेप्स हैं बैक्टीरिया के, जिसे हम कहेंगे रॉड शेप बैक्टीरिया. अगर है उनका शेप अगर रॉड के जैसा है तो उसे हम कहेंगे बैसिलस. उनका शेप अगर राउंड है, स्पेरिकल है, तो उसे हम कहेंगे कोकस बैक्टीरिया. उनका शेप अगर स्पाइरल है तो उसके उसे हम कहेंगे स्पाइरल शेप बैक्टीरिया. ओके, सो नाउ मूव टू द नेक्स्ट स्लाइड. सी दीज आर द कॉमन बैक्टीरियल सेल अरेंजमेंट. अभी ये बेसिक शेप्स तो हमें मालूम हो गए, लेकिन इन बैक्टीरिया की अरेंजमेंट कैसे होती है,
कैसे कैसे प्रकार के अरेंजमेंट यहाँ पे है। तो कॉमन बैक्टीरियल सेल अरेंजमेंट वी विल सी हियर। तो देर आर सम बैक्टीरिया, दे आर डिप्लो, डिप्लो मीन्स हियर टू, वी कैन से हियर टू। सो देर पर्टिकुलर सेल्स दे रिमेन इन पेयर्स, उनकी पेयर रहेगी, उनकी जोड़ी रहेगी आफ्टर डिवाइड। जैसे कि यहाँ पे अगर हम कोका शेप देखेंगे तो ये कोका है, ओके, और ये भी एक दूसरा एक बैक्टीरिया है कोका शेप, तो ये हो गया डिप्लो, और इसे हम कह सकते हैं डिप्लो कोका है। सो वी कैन से हियर डिप्लो कोका है। सो दिस इज द वन टाइप ऑफ अरेंजमेंट ऑफ बैक्टीरिया। सो दैट सेल्स रिमेन इन पेयर्स, सो दैट इज व्हाई दे आर कॉल्ड एज डिप्लो। अगर वो राउंड शेप बैक्टीरिया है और उनकी पेयर है तो उनको हम कहेंगे डिप्लो कोका है। अगर वो रॉड शेप बैक्टीरिया है, ऐसे रॉड शेप बैक्टीरिया है और पेयर में प्रेजेंट है, तो उनको हम कहेंगे डिप्लो बैसिला है, क्योंकि ये रॉड शेप बैक्टीरिया है, बैसिला है। सो वी कैन से हियर डिप्लो बैसिला है। सो लाइक दिस हियर, सपोज दिस इज वन रॉड शेप बैक्टीरिया एंड दिस इज अनदर रॉड शेप बैक्टीरिया, सो दिस इज द डिप्लो बैसिला है। डिप्लो मीन्स टू ईयर और पेयर, वी कैन से। उसके बाद सेकंड अरेंजमेंट जो है वो है स्ट्रेप्टो। स्ट्रेप्टो मीन्स चेन। सो व्हाट इज मीन बाय द मीनिंग ऑफ स्ट्रेप्टो हियर, दैट इज मीन्स चेन। सो दैट सेल्स दे रिमेन इन चेन्स आफ्टर देयर डिवाइजेशन। सो फॉर एग्जाम्पल हियर, सो अगेन दैट डिप्लो और स्ट्रेप्टो बैसिलस आर ऑल्सो देयर, और स्ट्रेप्टो कोकाई आर ऑल्सो देयर। सो दिस इज द कोकाई शेप बैक्टीरिया। अगर इस कोकाई शेप बैक्टीरिया की अगर वहां पे चेन है, सो लाइक दिस हियर, सो वी कैन से दीज आर स्ट्रेप्टो कोकाई। स्ट्रेप्टो मीन्स चेन एंड कोकाई मीन्स और दैट इज राउंड शेप बैक्टीरिया, स्पेरिकल बैक्टीरिया, सो वी कैन से स्ट्रेप्टो कोकाई। अगर रॉड शेप बैक्टीरिया है और उनकी चेन है, सी दिस इज द वन रॉड शेप बैक्टीरिया, दिस इज अनदर रॉड शेप बैक्टीरिया, दिस इज अनदर रॉड शेप बैक्टीरिया हियर। अगर इस प्रकार की अगर रॉड शेप बैक्टीरिया की चेन है तो इनको हम क्या कहेंगे, स्ट्रेप्टो है, क्योंकि ये चेन में है, बराबर। और रॉड शेप बैक्टीरिया है, सो दैट वी कैन सी हियर बैसिला है। सो दिस टाइप ऑफ बैक्टीरिया विच आर रॉड शेप एंड विच आर प्रेजेंट इन चेन फॉर्म, सो दीज आर कॉल्ड एज स्ट्रेप्टो बैसिला है, ओके। देन उसके बाद अरेंजमेंट है टेट्रा। सो दैट सेल्स दे रिमेन इन ग्रुप्स ऑफ फोर एंड डिवाइड इन टू प्लेन्स। मतलब फोर बैक्टीरिया के अगर ग्रुप रहेंगे, सो दिस इन दिस वे फॉर एग्जाम्पल, सो वी कैन कॉल देम एज अ टेट्रास। देन सार्सिने, दैट सेल्स रिमेन इन ग्रुप्स ऑफ एट बैक्टीरिया एंड दे डिवाइड इन थ्री प्लेन्स, ओके। तो ये हो गए सार्सिने। उसके बाद स्टेफेलो, मतलब जस्ट लाइक अ बंच ऑफ ग्रेप्स, इट इज लाइक अ बंच ऑफ ग्रेप्स। ग्रेप्स का बंच आपको मालूम है, तो उसी तरह की अगर स्टेफेल दैट बैक्टीरिया की अरेंजमेंट होगी कोका की, तो उसको हम कहेंगे स्टेफेलो, बंच ऑफ ग्रेप्स, ओके। सो दिस आर द स्टेफेलो। सो दैट सेल्स रिमेन क्लस्टर्स और बंच एंड दे डिवाइड इन अ मल्टीपल प्लेन्स, सो देन इट इज कॉल्ड एज स्टेफेलो। इसकी डायग्राम भी मैं आपको दिखाऊंगा आगे आगे की स्लाइड में। सो जस्ट कीप इन माइंड दिस आर द डिफरेंट अरेंजमेंट ऑफ दिस बैक्टीरिया और दैट शेप्स हियर। जैसे कि हमने डिप्लो है, स्ट्रेप्टो है, टेट्राड है, सार्सिने है, स्टेफेलो है। सो नाउ वी विल मूव टू द नेक्स्ट स्लाइड। ये एक अरेंजमेंट है डायग्रामेटिकल, यहाँ पे डायग्राम है। सो दिस इज स्पेरिकल बैक्टीरिया एंड इट इज कॉल्ड एज कोका है, ये हमने ऑलरेडी पढ़ा है इसी लेक्चर में। अगर दो कोका है वहां पे प्रेजेंट है, पेयर में है, तो उसको हम बोलेंगे डिप्लो कोका है। नाउ दिस स्लाइड इट टोटली एक्सप्लेन्स अबाउट द अरेंजमेंट ऑफ कोका है। स्पेरिकल बैक्टीरिया की अरेंजमेंट कैसी होती है, जिसे हम कोका कहते हैं, तो इनके अरेंजमेंट, एक तो सिंगल अगर वहां पे रहेगा तो सिंपली हम उसे कहेंगे कोकस। अगर दो कोका है, दो स्पेरिकल बैक्टीरिया वहां पे है, प्रेजेंट है, पेयर है इनकी, इन इस बैक्टीरिया की पेयर है, जोड़ी है, तो उसे हम कहेंगे डिप्लो कोका है। डिप्लो का मतलब पेयर या टू। अगर वहां पे बंच है, लाइक जस्ट लाइक ग्रेप्स, और क्लस्टर है बैक्टीरिया का कोका का, तो उसे हम कहेंगे स्टेफेलो, और ये स्पेरिकल बैक्टीरिया है, दैट्स व्हाई दीज आर कॉल्ड एज स्टेफेलो कोका है, ओके। अगर यहाँ पे कोकाई की चेन है, जैसे मैंने पिछली स्लाइड में बताया आपको, अगर यहाँ पे चेन है इसी तरह की, तो इसे हम कहेंगे स्ट्रेप्टो कोका। स्ट्रेप्टो का मतलब है चेन,
और ये कोका है, बैक्टीरिया है, स्पेरिकल बैक्टीरिया है, सो दैट्स वाई इट इज कॉल्ड एज स्ट्रेप्टोकोका है. अगर यहाँ पे फोर बैक्टीरिया की अरेंजमेंट है तो उसे हम कहेंगे दैट इज दिस आर कॉल्ड एज टेट्रैड. सी दिस इज कॉल्ड एज टेट्रैड. और यहाँ पे अगर एट कोका रहेंगे तो दिस आर कॉल्ड एज सारसिनी. ओके, सो दिस इज अबाउट द अरेंजमेंट ऑफ कोकाय बैक्टीरिया और अरेंजमेंट ऑफ स्पेरिकल राउंड शेप बैक्टीरिया. ओके, सो नेक्स्ट स्लाइड वी विल सी हियर. सी द नेक्स्ट स्लाइड. अभी रॉड शेप बैक्टीरिया की अरेंजमेंट कैसी होती है, दैट इज द बैसिलाय. सो दिस इज अबाउट द बैसिलाय. सो अगर यहाँ पे सिंगल बैक्टीरिया है, सी हियर, सिंगल बैक्टीरिया अगर यहाँ पे है तो उसे हम कहेंगे मोनोबैसिलस. मोनो मीन्स सिंगल. सो दिस मोनोबैसिलस, बैसिलस का मतलब है रॉड शेप. सो दिस मोनोबैसिलस इट रिमेन्स सिंगल रॉड शेप्ड सेल आफ्टर डिवाइडिंग. सो मोनोबैसिलस मीन्स हियर देयर इज अ सिंगल बैक्टीरिया, सो दैट इज कॉल्ड एज मोनोबैसिलस. ओके, सो हियर, सो दैट मोनोबैसिलस इट इज नथिंग बट द सिंगल बैक्टीरिया. ओके, ये आ गया आपके समझ में. उसके बाद है डिप्लोबैसिलाय. डिप्लोमंस पेयर और टू, एंड बैसिलाय का मतलब है दैट बैक्टीरिया इज रॉड शेप बैक्टीरिया. रॉड शेप बैक्टीरिया. सो दिस डिप्लोबैसिलाय दे रिमेन इन पेयर्स आफ्टर देयर डिवाइडेशन. रॉड शेप बैक्टीरिया, कुछ रॉड शेप बैक्टीरिया ऐसे है उनका डिवाइडेशन होने के बाद वो सिंगल प्रेजेंट नहीं रहते, वो पेयर में प्रेजेंट रहते हैं. जैसे कि इन दिस वे दिस इज वन बैक्टीरिया बैसिलस और रॉड शेप बैक्टीरिया, दिस इज द अनदर. सो ये पेयर में प्रेजेंट है तो इसे हम क्या कहेंगे, डिप्लोबैसिलाय कहेंगे. अगर इस बैक्टीरिया की वहां पे चेन है, लॉन्ग बैक्टीरिया प्रेजेंट है, लॉन्ग चेन है, अगर इफ देयर इज अ चेन इज देयर, सो देन इट इज कॉल्ड एज स्ट्रेप्टोबैसिलाय. स्ट्रेप्टो का मतलब है चेन, बैसिलाय मतलब रॉड शेप बैक्टीरिया और बैसिलस. देन पैलिसेल्स, सो दैट सेल्स इन द चेन दीज आर अरेंज साइड बाय साइड इंस्टेड ऑफ एंड टू एंड. मतलब एंड टू एंड इनकी अरेंजमेंट रहेगी, इंस्टेड ऑफ दैट देयर इज अ साइड बाय साइड अरेंजमेंट, देन दिस इज कॉल्ड एज पैलिसेड. एंड नेक्स्ट वन इज कोकोबैसिलस. सो कोको का मतलब है राउंड और स्पेरिकल बैक्टीरिया, एंड बैसिलस का मतलब है रॉड शेप बैक्टीरिया. सो दिस कोकोबैसिलस दीज आर शॉर्ट विथ ए स्लाइट ओवल शेप. मतलब थोड़ा सा इनका शेप कोका की जैसे रहेगा या फिर स्पेरिकल रहेगा, ओवल शेप रहेगा. बट दे रिसेम्बलिंग बोथ कोकस, मतलब ये आपको ऐसे देखेंगे कि राउंड शेप भी दिखेंगे और रॉड शेप भी दिखेंगे. सो दैट्स वाई दीज आर कॉल्ड एज कोको बैसिलस. ये हो गया अरेंजमेंट ऑफ बैसिलस. जैसे कि फाइव टाइप्स है यहाँ पे, जिसे हम कहेंगे मोनोबैसिलस, उसके बाद ए डिप्लोबैसिलस, उसके बाद स्ट्रेप्टोबैसिलस, पैलिसेड्स एंड कोकोबैसिलस. नाउ द नेक्स्ट स्लाइड वी विल सी हियर डायग्राम, वी विल सी हाउ दीज रॉड शेप बैक्टीरिया दे आर अरेंज्ड और दीज आर अरेंज्ड. सो लेट्स सी दिस इज द अरेंजमेंट ऑफ बैसिलाय. जैसे हमने पिछले स्लाइड में देखा था कि कोका की अरेंजमेंट कैसी है, नाउ इन दिस स्लाइड वी आर स्टडिंग हाउ दीज बैसिलाय आर अरेंज्ड. सो दिस इज द कोकोबैसिलस. कोको मीन्स कोकस और स्फेरिकल शेप आपको दिखेगा और रॉड शेप भी दिखेगा. सो दिस इज कॉल्ड एज कोको बैसिलस. उसके बाद ये बैसिलस है जिसे हम कहेंगे रॉड शेप बैक्टीरिया. रॉड शेप्ड बैक्टीरिया. ओके, सो दिस इज नथिंग बट दी दैट इज बैसिलाय. अगर ये रॉड शेप बैक्टीरिया पेयर में प्रेजेंट है तो उसे हम कहेंगे डिप्लो बैसिलाय. डिप्लो का मतलब है टू और पेयर, और ये रॉड शेप बैक्टीरिया है इसलिए हम ऐसे प्रकार के बैक्टीरिया को कहेंगे डिप्लो बैसिलाय. सी दिस इज द साइड बाय साइड अरेंजमेंट ऑफ दिस बैसिलस. और इस प्रकार के अगर अरेंजमेंट वहां पे है बैक्टीरिया की, रॉड शेप बैक्टीरिया की, तो उसे हम कहेंगे पैलिसेड्स. ओके, और ये लास्ट टाइप जो है ये एंड टू एंड अरेंजमेंट है. सी द एंड ऑफ वन रॉड शेप बैक्टीरिया इट इज अटैच टू द एंड ऑफ अनदर रॉड शेप बैक्टीरिया. ओके, सो इन दिस वे अगर एंड टू एंड अटैचमेंट है, रॉड शेप बैक्टीरिया की अरेंजमेंट है, तो उसे हम कहेंगे स्ट्रेप्टोबैसिलाय. स्ट्रेप्टो का मतलब है चेन, और ये रॉड शेप बैक्टीरिया ये बैसिला है इसीलिए हम इस प्रकार के बैक्टीरिया को कहेंगे स्ट्रेप्टोबैसिलाय. तो ये आ गया समझ में आपके कि हाउ दीज रॉड शेप बैक्टीरिया आर अरेंज्ड
और पिछले स्लाइड में हमने देखा था हाउ दैट कोका शेप बैक्टीरिया आर अरेंज। तो ये हो गई अरेंजमेंट ऑफ दिस बैसिलस और रॉड शेप बैक्टीरिया। सो नेक्स्ट मूव टू नेक्स्ट स्लाइड हियर। सी दीज आर दी बैक्टीरियल शेप्स हियर। सी दीज आर दी स्पीयर्स और कोकाय। जैसे बताया था मैंने आपको, अगर पेयर में प्रेजेंट है तो उसे हम कहेंगे डिप्लोकोका है। और इसका एग्जांपल यहाँ पे हम ले सकते हैं स्ट्रेप्टोकोकस निमोनी, दिस इज द कॉजेटिव एजेंट ऑफ निमोनिया और इट इज ऑल्सो कॉल्ड एज डिप्लोकोकस निमोनी। ओके, सो स्ट्रेप्टो का मतलब यहाँ पे चेन, बिकॉज दिस डिप्लोकोका दे आर ऑल्सो प्रेजेंट इन चेन फॉर्म, सो दैट मीन्स स्ट्रेप्टो हियर। और इट इज ऑल्सो कॉल्ड एज डिप्लोकोकस निमोनी विच इज द कॉजेटिव एजेंट ऑफ डिसीज कॉल्ड एज निमोनिया। ओके, उसके बाद है स्ट्रेप्टोकोका, सी दिस इज द चेन ऑफ कोका, सो इट इज कॉल्ड एज स्ट्रेप्टोकोका। और स्ट्रेप्टोकोका का एग्जाम्पल यहाँ पे हम ले सकते हैं स्ट्रेप्टोकोकस पायोजिन्स। ओके, देन रॉड शेप बैक्टीरिया बैसिलस, चेन ऑफ बैसिलस अगर यहाँ पे रहेंगी तो उसे हम कहेंगे स्ट्रेप्टो बैसिलाय। ओके, स्ट्रेप्टो बैसिलाय। और एग्जाम्पल यहाँ पे हम ले सकते हैं बैसिलस एंथ्रेसिस विच इज अ पॉजिटिव एजेंट ऑफ एंथ्रेक्स डिसीज। उसके बाद है स्पायरल शेप और कॉमा शेप भी हम कह सकते हैं, यहाँ पे कॉमा शेप बैक्टीरिया आर ऑल्सो देयर, दैट इज विब्रियो इज द एग्जाम्पल ऑफ दैट कॉमा शेप बैक्टीरिया। ओके, सो विब्रियोज, सो दिस इज द एंड द नेम ऑफ दैट बैक्टीरिया इज विब्रियो कॉलरी, इट इज अ पॉजिटिव एजेंट ऑफ द डिसीज कॉल्ड एज कॉलरा। ओके, उसके बाद है टेट्रैड, सी दिस इज द टेट्रैड टाइप ऑफ अरेंजमेंट, सी दिस इज द दैट टेट्रैड फोर बैक्टीरिया कोकाय आर प्रेजेंट हियर। नाउ हियर एट कोकाय आर प्रेजेंट, दीज आर कॉल्ड एज सार्सिने, सार्सिना वेंट्रिकुलाय, एंड दिस इज द बंच लाइक अरेंजमेंट ऑफ दैट बैक्टीरिया हियर लाइक ग्रेप्स, एंड दिस इज कॉल्ड एज स्टेफेलोकोकाय। एग्जाम्पल इज स्टेफेलोकोकस ऑरियस। ओके, देन यहाँ पे फ्लैजिला फ्लैजिलेट रॉड्स, सी दीज आर दी रॉड शेप बैक्टीरिया एंड देयर इज अ फ्लैजिला इज प्रेजेंट, सी दीज आर दी फ्लैजिला विच इज वेरी इंपॉर्टेंट टू बैक्टीरिया फॉर दी मूवमेंट फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर प्लेस, दैट इज दिस फ्लैजिला दीज आर रिस्पॉन्सिबल फॉर द मोटिलिटी ऑफ बैक्टीरिया। इसका मतलब है विद द हेल्प ऑफ दिस फ्लैजिला दिस बैक्टीरिया कैन मूव फ्रॉम वन लोकेशन टू अनदर लोकेशन। देन स्पाइरिला, सो हेलिकोबैक्टर पाइलोरी। देन स्पाइरिचेट्स, दैट इज सच टाइप ऑफ बैक्टीरिया स्पाइरल बैक्टीरिया, एग्जाम्पल इज स्पाइरिचेट्स एंड नेम ऑफ दैट बैक्टीरिया इज ट्रिफोनेमा पैलिडम विच इज अ पॉजिटिव एजेंट ऑफ डिसीज कॉल्ड एज सिफिलिस विच इज अ सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज, एंड दीज आर द स्पोर फॉर्मर्स, दिस इज द एंडोस्पोर और इट इज अ स्पोर, सिंपली कॉल्ड एज एंडोस्पोर और स्पोर, एंड द एग्जाम्पल इज क्लॉस्ट्रिडियम बॉटुलिनम। तो ये हो गए बैक्टीरिया के शेप्स एंड इनकी अरेंजमेंट, कलरफुल डायग्राम। अगर समझ में ये पूरा, तो ये हमने देखे बैक्टीरिया के अलग अलग शेप्स कौन से है, और ये जो बैक्टीरिया अलग अलग शेप्स के है इनकी अरेंजमेंट किस प्रकार की होती है। तो ये हमें यहाँ तक हमने देखा है, तो नेक्स्ट स्लाइड हम देखेंगे। तो ये कॉलोनियल मॉर्फोलॉजी है, तो ये हम नेक्स्ट टॉपिक में देखने वाले हैं। तो होप ये पूरे जो बैक्टीरिया के शेप्स है आपके समझ में आएंगे, एंड नेक्स्ट जो पॉइंट रहेगा इनके इस टॉपिक में, तो दैट वी विल सी इन नेक्स्ट लेक्चर। सो वन थिंग अगेन आई विल टेल यू हियर, डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब दिस माइक्रोबायोलॉजी बाय संतोष नपते। थैंक यू।